गुड आफ्टरनून। आज का काम ये एक अमित भाई का है, एक मेरा भाई का है। इसका नंबर है AR11B8920। तो इसका हम लोग काम कर रहा है। ये साइलेंसर यहाँ से हिल रहा है तो इसको खोल दिया है खोलने में, और इसका ये रिंग गास्केट को हम लोग अंदर इंस्टॉल कर रहा है, आपका फिटिंग कर रहा है। और सेकंड नंबर काम हुआ है इसका ब्रेक पैड, लोकल था। ये ब्रेक पैड को हम लोग अभी चेंज किया है, ये अभी जेन्युइन वाला ब्रेक पैड डाल दिया, लोकल ब्रेक पैड डाला हुआ था इसमें। और 3 नंबर काम होगा इसका, ये ब्रेक सीधा होगा। ब्रेक को हम लोग सीधा करता है, इसको फिट करता है, साइलेंसर का आपको आवाज़ सुनाता है। बने रही वीडियो को। फाइनली ये बाइक हो गया, तो इसका यहाँ का गास्केट हम लोग डाल दिया और उसके बाद साउंड आप सुन सकते हैं, मैनुअल हो गया। और इसका आगे का ब्रेक पैड चेंज कर दिया, ब्रेक भी हम लोग सीधा कर चुका है। तो इस बाइक को भी चेक करता है, चेक करके चला वाला के टेस्ट करता है और इसको डिलीवर करता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। कीप वॉचिंग।